कभी हिचकी आती है तो क्या करते हो? पानी पीते हो, सांस रोकते हो। लेट मी गिव यू अ माइंड एक, जिससे आप या आपकी हिचकी कोई एक गायब जरूर होगा। पहले अपने दोनों हाथों की उंगलियां डालो कान में उसे बंद करने के लिए, और फिर थोड़े से पानी का स्लोली घूंट लो बिना कान छोड़े। 10 सेकंड के अंदर हिचकी गायब। ये काम कुछ ऐसे करता है, आपकी बॉडी में वेगस नर्व्स होती हैं, वही नर्व्स जो हिचकी को ट्रिगर करती हैं। जब आप कान और गले को एक साथ स्टिमुलेट करते हो, ब्रेन सब कुछ रिसेट कर देता है। ना ये वाला नहीं भैया, वेगस नर्व्स को रिसेट कर देता है, जिससे हिचकी लापता।